अगर आपको खांसी की शिकायत बार बार होती है, चाहे वो कुछ दिनों की हो या कई महीनों से चली आ रही पुरानी खांसी, तो आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत काम का है। मैं आपको एक ऐसा आसान घरेलू नुस्खा बताने वाला हूँ जो सूखी खांसी और कफ वाली खांसी दोनों में असरदार है। अगर आप बार बार खांसी की दवाइयाँ, सिरप्स या इन्हेलर लेकर थक चुके हैं, तो एक बार इस आयुर्वेदिक उपाय को ज़रूर आजमाएं। मुझे पूरा भरोसा है कि आपको शानदार रिजल्ट्स मिलेंगे और आपकी पुरानी खांसी में बहुत राहत मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। मैं हूं डॉक्टर कल्पित गोस्वामी, अद्वैत आयुर्वेद, अहमदाबाद से। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको सिर्फ 5 चीज़ों की ज़रूरत होगी और ये सारी चीज़ें आपके किचन में आसानी से मिल जाएंगी। एक, काली मिर्च, ब्लैक पेपर। इसमें एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके फेफड़ों में जमा बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करती हैं। इससे सांस की नलियाँ साफ होती हैं और इन्फेक्शन में राहत मिलती है। दो, काला नमक, ब्लैक सॉल्ट। यह सांस की नलियों को रिलैक्स करता है और जकड़न कम करता है। यह सूखी और कफ वाली दोनों खांसी में राहत देता है। तीन, अजवाइन। यह चेस्ट कंजेशन और खांसी जुकाम में बहुत असरदार है। चार, हरी इलायची। यह गले को सूद करती है, थ्रोट इन्फेक्शन दूर करती है और कफ को क्लियर करने में मदद करती है। पाँच, अदरक, जिंजर। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो फेफड़ों की सूजन कम करते हैं और रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन को ठीक करते हैं। अब इस नुस्खे को बनाने की विधि जान लीजिए। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, चुटकी भर काला नमक, 1 चम्मच अजवाइन, 4 चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, 4-5 इलायची के दाने। अब एक नॉन स्टिक कढ़ाई में 5 टेबलस्पून गुड़ डालिए और उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए ताकि वो चिपके नहीं। धीमी आंच पर गुड़ को पिघलाइए। जब वो हल्का पिघल जाए तो इसमें ये सारी चीजें डालकर 1-2 मिनट तक ही पकाइए। ध्यान रखें, गुड़ को जलने न दें वरना स्वाद कड़वा हो जाएगा। अब इस मिश्रण को एक कांच के जार में निकाल कर रख लीजिए। इसे लेने का तरीका बहुत आसान है। आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच रात को सोते समय। रात को हमेशा गर्म पानी के साथ लें और इसके बाद ठंडी या खट्टी चीज़ें ना खाएं। धूम्रपान या ठंडी चीज़ों से परहेज रखें। अगर खांसी बहुत ज़्यादा है तो इसे दिन में 2-3 बार भी लिया जा सकता है। 10 मिनट के अंदर असर महसूस होने लगता है और 3 से 7 दिनों में खांसी में काफ़ी राहत मिलती है। अगर खांसी बहुत पुरानी है तो इसे 21 दिन तक भी ले सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं होता। 10 साल से छोटे बच्चों को ये ना दें। 10 से 16 साल के बच्चों को इसका आधा डोज दें, सुबह शाम। मुझे उम्मीद है कि यह नुस्खा आपकी खांसी को जड़ से खत्म करने में मदद करेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं हूं डॉक्टर कल्पित गोस्वामी। मिलते हैं अगले वीडियो में आयुर्वेद के सही ज्ञान के साथ।